The Prime Minister had close to 30 visits abroad, and the next few weeks and months, another 4 are lined up in less than 18 months. So much of travel abroad, how can our Indian exports be dropping by 45% almost? Our Indian exports have dropped by 45%, it's an incredible figure. 5% more, it will be 50% drop. From 280 billion B to 154 billion, that's 100 million, 100 billion US dollars, this is all US dollars, drop. Is this anything short of a huge, huge misfortune and setback for India? If your exports drop by 100 billion, 45%, may I respectfully remind the Honorable Prime Minister and the government of the day that India's exports crossed 300 billion and stood at 315 billion in March 2013, barely 2 years ago or 2.5 years ago. It's now down to 154. And in India, in 1 month alone, it has plummeted in October by 17+%, 17.5%. And it is not just one swallow or one dot or one blip. For 11 straight months, our exports are dropping. What is even more worrying is that the core sectors in this area of exports are not doing well. Gem and jewelry. 13% of our export basket is gem and jewelry. That has declined by over 12 to 30%. Chemicals and related products, they account for 10% of the basket of export goods. They have declined by 8%. Engineering goods, which account for almost 23% of total exports, have declined by 11.6%. Friends, with this backdrop, very, very terrible sounding backdrop, which according to us is a huge setback for India's dynamism, we want to ask through you a few questions. Why is the economy in such a pitiable state? Are all these empty, hollow acronyms? Is this a prime minister and is this a government of acronyms? Is this the reality of Make in India, Skill India, minimum government, maximum governance, Swachh Bharat? Are these words completely hollow and meaningless? What is the meaning of the sloganery with the NRIs, with the diaspora, if this is the result of our export performance? What is all this economic diplomacy which we hear about on your foreign trips? Economic diplomacy, FDI, investment, commerce. Why and how can exports decrease by 50% in your 18 months tenure? 45% in your 18 months tenure? Friends, I think this is something which is extremely serious and most unfortunately not mentioned by this Honorable Prime Minister or any of the senior ministers, not addressed by the government of India. When will the government wake up? This wake-up call has been happening for 11 straight months every month, and all that we have heard is inaction and silence. As I speak, we also have to look at this jugglery of wholesale price index, consumer price index, inflation and deflation in the context of real figures affecting the Aam Aadmi. The Aam Aadmi figures are 200 rupees per kilogram for dal. I don't know when in the past you have heard of dal at 200 become the most precious commodity. Sounds like eating gold. Onion at 40 kilo rupees per kilogram, tomatoes at 80 rupees a kilo, mutter, peas, 160 rupees a kilo, and mustard oil, a basic cooking medium, beyond 140 to 150 rupees a kilo. Is this Mr. Modi's model of mehngai ki maar?
because the items I have listed, dal, onion, tomatoes, mutter and cooking oil, means that at one stroke, Mr. Modi and his government, with their mehngai ki maar, have taken away your carbohydrate, your protein, your vitamin and your fat from your thali, from your table. So if you take away carbohydrate, protein, vitamin and fat, are you swallowing eating air? The price of sugar and tea as well is expected to rise, that is now being written and predicted by ASSOCHAM and other organizations. Tea, for example, has been predicted to rise by over 15 rupees, and we are wondering how many chais pe charcha has the BJP or the Prime Minister will be able to afford soon. Friends, ये एक अद्भुत चीज आपके नाक के हमारे सामने 18 महीने में हुई है और अजूबा यह है कि किसी को इसका इल्म नहीं है, सरकार सो रही है, माननीय प्रधानमंत्री ने इसके बारे में जिक्र तक नहीं किया है और किसी वरिष्ठ मंत्री ने इसका कोई नीतिगत जवाब नहीं दिया। ये क्या चीज है, 11 महीने हर महीने प्रति महीने हमारी निर्यात कम हो रही है, गिर रही है जबरदस्त तरीके से, व्यापक तरीके से एक्सपोर्ट्स डिक्लाइन कर रहे हैं। लगभग 45% यानी 50 में 5% कम ये गिरावट हुई है। हम ले गए थे 315 बिलियन US डॉलर्स पे ये आंकड़ा एक्सपोर्ट्स का 2013 मार्च में, आज ये आंकड़ा 154 बिलियन US डॉलर्स पे खड़ा है, यानी आधे से कम। अगर आप उस वक्त के आंकड़े को देखें, सबसे ज्यादा पीक था, एक महीने में 17% अक्टूबर में गिरावट हुई, हर महीने 11 महीने से गिर रही है। विशेष रूप से जो वो सेक्टर्स हैं जिसपे सबसे ज्यादा बढ़ोतरी होनी चाहिए, वहां जबरदस्त गिरावट हो गई, और ये वही सेक्टर्स हैं जो हमारे निर्यात का सबसे बड़ा योगदान देते रहे। गहनों और कीमती पत्थरों की जो सेक्टर है, जो 13% निर्यात के लिए जिम्मेवार है, उसमें 13% गिरावट हुई, 13 केमिकल्स जो 10% योगदान करते हैं, 8% गिरावट हुई है, और इंजीनियरिंग के पदार्थ जो 22% योगदान देते हैं, उनका 11% गिरावट हुई है। हम जानना चाहेंगे माननीय प्रधानमंत्री से, देश की सरकार से, वरिष्ठ मंत्रियों से, वित्त मंत्री से, क्या ये आपकी आर्थिक ढांचे को मैनेज करने की नीति है, क्या ये आपकी उपलब्धियां हैं हमारे आर्थिक ढांचे को के विषय में? क्यों प्रधानमंत्री 30 विदेशी यात्राओं पर चले गए 18 महीनों में? क्यों इतने बड़े बड़े भाषण दिए जाते हैं डायस्पोरा, एनआरआई और निवेश के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए, और उसका परिणाम यह होता है जिसको आप आर्थिक डिप्लोमेसी कहते हैं, इतने बड़े हल्ले के साथ, इतने फोटो अपॉर्चुनिटी के साथ, उसका परिणाम यह है। और क्या ये सरकार शब्दों की सरकार है, एक्रोनिम्स के प्रधानमंत्री हैं? क्योंकि निश्चित रूप से इनको एक खाली आवाज निकालने वाले शब्द मानने पड़ेंगे, मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस, हमारे शब्द नहीं, सरकार के, माननीय प्रधानमंत्री के। मेक इन इंडिया, स्किल इंडिया, दिन प्रतिदिन हम नए नए शब्द एक्रोनिम सुनते हैं, उनकी सच्चाई क्या है? और सबसे अंत में सबसे विशेष बात कि इसके लिए कब हमको देश से शेयर करेगी सरकार, कब प्रधानमंत्री इसके कारण बताएंगे, ठोस कारण, 11 महीने अगर किसी भी देश के निर्यात गिरेंगे इस प्रकार से, तो ये तो एक प्रकार की आर्थिक इमरजेंसी हो जाती है। और कब इसको तुरंत रोक कर इसको सुधार कैसे होगा, कृपया इतने भाषणों और विदेशी यात्राओं को छोड़कर हमको ये बताएं। इसके साथ साथ जुड़ा हुआ प्रश्न है आर्थिक व्यवस्था के विषय में, इतने बड़े बड़े शब्द इस्तेमाल करते हैं, तकनीकी इंडिकेटर्स दिखाते हैं, कभी इन्फ्लेशन कहते हैं, कभी डिफ्लेशन कहते हैं, कभी WPI कहते हैं, कभी CPI कहते हैं, लेकिन मूल सच्चाई क्या है?
कि महंगाई की शपथ, महंगाई की मार ऐसी लगाई है माननीय प्रधानमंत्री और उनकी सरकार ने कि आपकी थाली आपकी प्लेट से प्रोटीन हट गया, विटामिन हट गया है, फैट हट गया है, कार्बोहाइड्रेट हट गया है। दाल 200 रुपए प्रति किलो, प्याज 40 से 50, टमाटर 70 से 80, मटर 160 प्रति किलो और मस्टर्ड ऑयल जिसका बहुत आम तौर पे इस्तेमाल होता है 150 रुपए प्रति किलो। तो ये महंगाई की मार और इसका कोई अंत नहीं है। सूची का कई संस्थाओं ने, एसोसिएशन ने प्रकाशित किया है कि चीनी और विशेष रूप से चाय की कीमतों में वृद्धि कभी भी हो सकती है, न्यूनतम चाय में 10 रुपए या 15 रुपए। बीजेपी को और कुछ बात नहीं, और किसी दाल से संबंध नहीं, टमाटर और प्याज से संबंध नहीं, तो चाय से संबंध होना चाहिए। चाय की चर्चा तब बंद हो जाएगी, लेकिन वहां भी हमको कोई जवाब नहीं मिल रहा है। तो हम ये जानना चाहेंगे कि अगर आप अपनी आर्थिक व्यवस्था को आप लोग व्यवस्थित रूप से नहीं चला सकते तो कम से कम हमसे सुझाव ले लीजिए, हमसे विचार विमर्श कर दीजिए। हमें बहुत पुराना अनुभव है, हमने बेहतर चलाया आपसे। आप सच्चाई देखिए, आपने कभी क्रूड ऑयल $40 से कम देखा है? आज अंतरराष्ट्रीय स्तर पे $40 से कम है, $40 से कम है अंतरराष्ट्रीय स्तर पे। हमारे जमाने में आपको याद है 100, 125, 90, 110 प्रति बैरल डॉलर हुआ करता था, और उसके बावजूद पेट्रोल की प्राइस 2015 में अच्छे दिनों में माननीय मोदी जी के अंतर्गत 61 रुपए, जबकि इंटरनेशनल क्रूड प्राइस है $40 प्रति बैरल। 2004 में जब बुरे दिन थे माननीय डॉक्टर मनमोहन सिंह के अंतर्गत, तब कीमत थी 36 रुपए पेट्रोल की प्रति लीटर, 61 रुपए, और उस वक्त भी क्रूड की प्राइस $40 कुछ समय के लिए हुई थी 2004 में। तो जब क्रूड की अंतर्राष्ट्रीय कीमत $40 थी इनके तथाकथित बुरे दिनों के दौरान 2004 में, तब कीमत थी पेट्रोल की 36 रुपए। आज अच्छे दिनों में उसी क्रूड की $40 बैरल की कीमत पे अच्छे दिनों में 61 रुपए पेट्रोल मिलता है। ये किस प्रकार की आर्थिक व्यवस्था है, किस प्रकार की भाषणबाजी है, किस प्रकार की विदेशी यात्रा है, किस प्रकार के वायदे हैं, किस प्रकार के अच्छे दिन है, ये सब की जवाबदेही देश मांगता है।